मिशन आरोग्यम के इस हेल्थ सोल्यूशन चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आपका हेल्थ गुरु अजीत मिश्रा, यौगिक न्यूरोथेरेपिस्ट। आज के इस कोरोना काल में तीसरी लहर की ओमिक्रॉन वायरस हर घर तक पहुंच चुकी है, क्योंकि ये हवा में फैल रहा है। ये पहली और दूसरी लहर जितना जानो माल का नुकसान तो नहीं कर रहा है, पर ये आपको रात भर चैन से सोने भी नहीं दे रहा है। कारण है खांसी। दुनिया भर में हर घर में आज कोई ना कोई व्यक्ति इस समस्या से परेशान है। किसी को सूखी खांसी, किसी को गीली खांसी या किसी को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, क्योंकि शुरू से ही ये वायरस हमारे फेफड़ों को संक्रमित कर रही है। मेडिकल साइंस के हिसाब से जब भी कोई हानिकारक चीज हमारे लंग्स में चली जाती है तो शरीर उसे खासकर रिएक्ट करती है। ये हमारे इस सिस्टम का एक नेचुरल रिफ्लेक्स है। पर जब ये खांसी लंबे समय तक आपका पीछा नहीं छोड़ती, बहुत सारी कफ सिरप दवाइयां आपको लेनी पड़ती है, तो ये शरीर के लिए बहुत हानिकारक है, खासकर बच्चों के लिए। तो चैनल पे बने रहिए। मैं आपको सिखाऊंगा वो यूनिक टेक्निक जिससे आप लंग्स को मिनटों में स्टिमुलेट कर सकते हैं, पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से खत्म कर सकते हैं। तो चैनल पे अगर आप नए हैं तो पहले सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ में बेल बटन को जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि और लोग भी इसका लाभ ले सके और इस मुश्किल घड़ी में कुछ राहत पा सके। साथ में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको पहले ही ट्रीटमेंट में कितना % का रिजल्ट आया, क्योंकि रिजल्ट तो आनी ही है, मुझे पता है, पर मुझे जानना है आपको कितना % रिजल्ट आया। आपका ये कमेंट मुझे मोटिवेशन देगा आपके लिए और अच्छा नया वीडियो बनाने के लिए। तो कमेंट जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, क्योंकि इसके कंटेंट में मैं कोई समझौता करना नहीं चाहता, ताकि आपको अच्छे से समझा सकूं। इसीलिए अंत तक अच्छे से वीडियो को देखते रहिए और समझते रहिए, फिर अप्लाई कीजिए, क्योंकि अगर गलत करेंगे तो रिजल्ट नहीं आएगा। तो इसीलिए अच्छे से वीडियो को देखिए, समझिए, फिर अप्लाई कीजिए। तो चलिए अब सीखते हैं लंग्स को कैसे स्टिमुलेट किया जाता है। तो मेरे साथ आज अनीता अग्रवाल जी हैं, जो मेरे ऑक्सीजन थेरेपी कोर्स को 1 साल से कर रहे हैं। मैं उनके ऊपर ये पॉइंट को अप्लाई करके आपको ये ट्रीटमेंट सिखाऊंगा। तो चलिए सीखते हैं लंग्स को कैसे स्टिमुलेट किया जाता है। तो मैं यहाँ पे आपको 2 पॉइंट सिखाऊंगा, एक स्पाइन का घिसाई सिखाऊंगा, दूसरा मेडुला पॉइंट सिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं अनीता अग्रवाल जी को बुलाऊंगा। तो अनीता जी आइए, बैठ जाइए उल्टा, तकिया। तो यहाँ पे डेड पिलो सीख लीजिए। डेड पिलो कैसे लगाना है, पहले एक पिलो देना है, इसके ऊपर एक पिलो देना है, और ऊपर जो थोड़ा सा बचा है उस पर आपको थोड़ी को रखना है, चिन को रखना है यहाँ पे, और डेड पिलो लगा के हाथ को ऊपर कीजिए। अनीता जी हाथ को ऐसे ऊपर कर देना है, बस हो गया। तो यहाँ पे पहले पॉइंट सीख लीजिए। पॉइंट कौन सा है, यहाँ जो बैक में, पीठ में, यहाँ पे जो उभरी हुई हड्डी है, इसको T1 बोलते हैं। T1 से लेकर ये शोल्डर ब्लेड जो जहाँ पे खत्म हुआ है, ये T8 बोलते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक आपको घिसाई करनी है। कैसे करना है, देखिए, ऐसे हाथ लिए और 1 2 3 4 5 6, एक पॉइंट को 6 बार घिसना है। इसको ध्यान में रखिएगा, एक पॉइंट को 6 बार घिसना है। तो ये हुआ 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, बस हो गया। फिर नीचे से ऊपर लेना है, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, बस इतना खाली करके देखिए। अगर आपका सांस रुक जा रहा है, जैसे छींक आने से सांस रुक जाती है, इतना करके देखेंगे, सांस साथ ही साथ आपका चलने लगेगा। आप करके खाली देखिए। अब सीखेंगे मेडुला पॉइंट को कैसे देते हैं। तो मेडुला हमको क्या देना है, 5 मेडुला देना है, मतलब 5 15 5 मेडुला देना है। तो मेडुला पॉइंट को कैसे देते हैं मैं आपको बताता हूँ। कोई भी टेल्कोम पाउडर ले लेना है, कोई भी टेल्कोम पाउडर ले लेना है आपको। थोड़ा सा हाथ में लगाएंगे और कान के नीचे ऐसे लगा देंगे, एकदम धीरे धीरे। इसको ध्यान में रखना है, आपको ऐसे करके लगाना नहीं है। ऐसे करके लगा देंगे तो काउंटिंग गलत हो जाएगा, क्योंकि ये रबिंग हो जाएगा। तो आपको ऐसे आराम से धीरे से देना है पाउडर को, इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि काउंटिंग गलत हो जाएगा तो रिजल्ट नहीं आएगा। इसको ध्यान में रखिएगा। तो एकदम आराम से थोड़ा सा पाउडर इधर लगाइए और थोड़ा सा पाउडर इस तरफ लगा देंगे। दोनों तरफ काम में पाउडर थोड़ा लगा देंगे। पाउडर का फंडा समझ लीजिए, पाउडर इसीलिए लगाया जाता है ताकि जो रबिंग करेंगे उसमें स्क्रैचेस ना आए, इसलिए पाउडर लगाया जाता है। तो अब करेंगे 5 मेडुला। पहले 5 मेडुला मतलब प्यार में देते हैं। देखिए, ये देखिए 1 2, ये 1 2 करने से 1 मेडुला हुआ, मतलब 1 2 मतलब 1 मेडुला हुआ। ऐसे 5 मेडुला देना है। देखिए 1 2
3 4 5, बस इतना करना है। साथ ही साथ राइट तरफ करना है। 1 2 3 4 5, बस हो गया। इधर 5 मेडुला किए, इधर 5 मेडुला किए। 1 मिनट का गैप देना है, इसको ध्यान में रखना है। इसके बाद 1 मिनट का गैप देना है। 1 मिनट तक आपको कुछ नहीं करना है, घड़ी को देखते रहना है 60 सेकंड तक। उसके बाद अब 15 मेडुला देंगे। 15 मेडुला कैसे देते हैं देखिए, ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, बस। साथ ही साथ फिर राइट साइड सीधा कीजिए। ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, पहले 5 दिए, फिर 15 दिए, फिर 1 मिनट का गैप देना है। बीच बीच में 1 मिनट का गैप देना है। फिर घड़ी को देखते रहना है 60 सेकंड तक, फिर 5 देना है। देखिए 1 2 3 4 5, फिर राइट 1 2 3 4 5, बस इतना करके देखिए आप। पहले 5 5 देंगे, पहले लेफ्ट में 5, फिर राइट में 5, 1 मिनट का गैप, फिर लेफ्ट में 15, फिर राइट में 15, फिर 1 मिनट का गैप, फिर लेफ्ट में 5, फिर राइट में 5, बस इतना ही करना है। तो पहले स्पाइन का घिसाई, फिर मेडुला पॉइंट को देंगे। पुरानी से पुरानी खांसी अब खाली ट्राई करके देखिए, इसको अप्लाई करके देखिए। मैं जैसा बता रहा हूँ, पुरानी से पुरानी खांसी 2 दिन में आपका ठीक हो जाएगी। खाली दिन में आप इसको 3 बार रिपीट करना है। करके देखिए आप, फिर आपको पता चलेगा। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए और चैनल पे बने रहने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। मैं आपका हेल्थ गुरु अजीत मिश्रा, योगी न्यूरोथेरेपिस्ट। जय हिंद, वंदे मातरम।